सब्जी मंडी से किसके लिए बूटे लेके आती हूँ। मैंने गाय पाल रखी है, गाय। अभी देखना, ये देखो इतने सारे बूटे हैं। अब इसको कौन खाएगा ये भी देखना। ये ले ले, जल्दी खा ले। गाय है ना तो मेरी गाय। मैं इनको सिर्फ बूटे नहीं खिलाती, इनको छील के भी मैं ही खिलाती हूँ। ये देखो कितना आराम से बैठा है ना, छील के मैं ही खिलाती हूँ ना तेरे को। महाराज है तो महाराज।